नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। आप लोग कैसे हैं? मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हमारे पास एक मशीन आया है अवजा का, रिपेयरिंग में। देखिए अवजा 250 वाट। इसमें क्या प्रॉब्लम है आप लोगों को दिखाता हूं। देखिए हमने लाइट ऑन किया, मशीन तो ऑन हो रहा है, लाइट वगैरह सब आ रहा है, लेकिन आवाज़ आउट नहीं हो रहा है। देखिए ऐसा फॉल्ट आप लोगों के पास भी आ सकता है। उस परिस्थिति में आपको क्या चेक करना है, सब ट्रांजिस्टर का वोल्टेज चेक कर लेना है। उसके बाद देखना है 18 वोल्ट बन रहा है कि नहीं। देखिए मैं वही चेक करने जा रहा हूँ। ये मेरा मीटर है, मैं इसको ऑन किया, आप लोग देख सकते हैं। देखिए मशीन को चालू है, ये बोर्ड खोल लेना है। अब देखिए यहाँ 18 वोल्ट चेक करना है, बन रहा है। यहाँ वोल्टेज चेक कर लेना है, 11 वोल्ट, ये भी सही है। इस परिस्थिति में यहाँ वोल्टेज चेक कर लेना है, 33 वोल्ट, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। सब वोल्टेज सही बता रहा है, फिर भी वोल्टेज नहीं आ रहा है। तो इस परिस्थिति में कहाँ जाना है आपको, ये ट्रांजिस्टर जो 18-15 के इधर लगे रहते हैं, इस पे जाना है। एकदम आसान तरीके से आप लोग समझिए, फटाक से मशीन बनेगा। देखिए ये 2 लगे हुए हैं, आप लोग देख सकते हैं। इस पर आना है, इस पर वोल्टेज देखना है। देखिए इस पे वोल्टेज नहीं आ रहा है दोनों ट्रांजिस्टर पर। अब इस परिस्थिति में क्या करेंगे, ये जो 18 वोल्ट का लाइन आ रहा है उसको पकड़ के आपको चलना है। ये हो गया, यहाँ तक आ गया, यहाँ तक आ गया। अभी देखिए यहाँ सप्लाई नहीं आ रहा है। यहाँ क्या बीच में लगाया है, एक 2 के 2 रेजिस्टेंस लगाया है, आप लोग देख सकते हैं। देखिए अब इस रजिस्टर को चेक करना है। इस किनारे पर वोल्टेज नहीं आ रहा है, रजिस्टर को निकाल के या लगाया में भी चेक कर सकते हैं। देखिए मैं चेक कर रहा हूँ, मशीन को बंद किया। अभी मीटर को यहाँ ले जाना है रेजिस्टेंस की रेंज में। अब इसको चेक करना है। रेजिस्टेंस देखिए, रेजिस्टेंस सही, ये 60 ही हो गया है कुछ, इसमें चारों तरफ से 60 बता रहा है। इस परिस्थिति में रेजिस्टेंस सही हो सकता है। आगे देखते हैं क्या है, इसमें क्या लगाया है। नहीं तो ये पिन खोल के भी देख सकते हैं रेजिस्टर सही है कि खराब है। ये पिन जब आप खोलेंगे तो आपको मालूम गिर जाएगा वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। इस परिस्थिति में खोल लेना है, एक साइड का हटा देना है, मालूम लग जाएगा। देखिए जैसे मैं जब खोल रहा हूँ इस प्रकार कुछ शॉर्टिंग बता रहा है, इसके लिए डायरेक्ट हो गया है। रेजिस्टेंस सही होगा मेरे हिसाब से, मीटर जिस हिसाब से बता रहा है। ऐसे आप लोगों की भी जजमेंट होना चाहिए, किधर जाना है, कैसे बताए। मीटर तो सही खराब मानना चाहिए। अब देखिए मैं इसको चेक करता हूँ फिर। वोल्टेज की रेंज में लाया हमने 20 वोल्ट पर। अब मशीन को ऑन किया, फिर देखिए इस किनारे पर 18 वोल्ट, यहाँ भी 18 वोल्ट, यानी रजिस्टर ये सही है। इसको फिर लगा दीजिए। ये इसलिए बता रहा हूँ, हमको तो पहले से मालूम था कि रजिस्टर सही है, क्योंकि कुछ शॉर्ट हो रहा है। आप लोगों को देखने के लिए हमने निकाल दिया कि आप लोग भी समझ सके कैसे फॉल्ट फाइंडिंग करते हैं। अब देखिए इसको मैं बैठाने जा रहा हूँ। अब इसको मैं बैठा दिया। अब ये इससे लगा देने का है। ज्वाइंट कर दिया। अब इसमें शॉर्टिंग क्या है ये देख लेना है। इसमें लगा क्या है, ये पे कंडेंसर है, ट्रांजिस्टर है, और ये कंडेंसर है। पहले आइए कंडेंसर से भी हम शुरू करते हैं। जो शॉर्ट होने वाला है, कंडेंसर भी शॉर्ट होता है, ऐसा नहीं है कि कंडेंसर शॉर्ट नहीं होता है। अब देखिए कंडेंसर हमने निकाला, अब इसको चेक कर लेते हैं। देखिए पूरा शॉर्ट बता दिया, देख रहे हैं। इसमें आपको नहीं समझ में आ रहा है तो इसमें देख लीजिए। इसके लिए वोल्टेज वहीं रुक रहा था, देखिए शॉर्ट बता रहा है। देखिए
देख सकते हैं इस कंडेंसर 220 mFD 25 वोल्ट का है। इसको हम लगाएंगे, एक वोल्टेज चेक करेंगे। सौ 25 वोल्ट दूसरा लिया में देख सकते हैं। इसको इसे हटा देना और साफ करके देखिए इसको लगा देते हैं, आगे देखते हैं, वोल्टेज चेक करते हैं। एकदम क्लियर कट मैं फॉल्ट आप सभी को बता रहा हूँ आसानी से, ताकि आप लोग रिपेयर कर सकें। अब देखिए इसको कैसे रेंज में लेकर आया मैं, मशीन को ऑन किया, एक वायर ग्राउंड किया, दूसरा वायर से फिर सप्लाई हम चेक करने जा रहे हैं। देखिए यहाँ 11 वोल्ट आ गया, यानी कंडेंसर शॉर्टिंग निकल गया। तो देखिए यहाँ भी आ गया, यहाँ भी आ गया। अभी इसका बैलून खोलते हैं। देखिए मैं बच गया, इस तरह रिपेयर कर लेते हैं। अब इसमें कंट्रोल वगैरह लूज रहे तो आप बदल लें, जो माइक नहीं बज रहा है उसका ट्रांजिस्टर वगैरह चेक करके उसको बदल सकते हैं। यहाँ तक मैं फॉल्ट आप सभी को दिखाया जो हमारे पास अभी रिपेयरिंग में आया, अभी खोला, अभी ये फॉल्ट दिखा। तो मैं सोचा कि आप सबों में शेयर करूँगी ताकि आप लोगों की भी ऐसा फॉल्ट आए तो फ़ौरन बना लें, दिक्कत ना हो। तो इसी के साथ में नमस्कार, धन्यवाद।